यह है 90 डेज चैलेंज का चौथा दिन। आज खेलने वाले हमारे गरीब मोबाइल में एक और न्यू गेम कर लेते गेम ऐप को डाउनलोड और देखते क्या होता है। ये गेम नहीं, एक ऐप्स है जिसके अंदर मल्टी गेम्स है और उनमें से हम स्क्विड गेम सीजन 2 को खेल के देखते क्या होता है। और इसकी ग्राफिक बहुत अच्छी है, पर क्या बताऊं बहुत ही लेग हो रहा था मेरा मोबाइल इस टाइम में पर, और बहुत खेल चुके थे हम इस गेम को। और इसी के अंदर दूसरे गेम को प्ले करके देखते क्या होता है। भाई ये प्ले हो रहा है धीरे धीरे, ऐसा लगता हो जाएगा, पर ये हो गया प्ले, पर पता नहीं अब क्या आ गया है। भाई क्या ही बताऊं भाई, इससे आगे बढ़ ही नहीं रहा था, मैं बहुत देर रुका यहाँ, इससे आगे बढ़ ही नहीं रहा था ये गेम। मेरे को मुझे आ रहा था गुस्सा, पिछली गेम की तरह ये भी अपने नोटक की झाड़ रहा था, फिर मेरा दिमाग हो गया खराब और मैं इस गेम के बारे में कुछ बताने वाला था, तभी मेरे घर के अंदर थैंक्स ब्रो। बकचोदी मत कर लौड़े।